टोरोडेक्स कप सिरप जो कि टोरक्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आप इसमें देख सकते हैं 3 सॉल्टेन टैक्सोरमिथोफेन हाइड्रोक्लोराइड जो खांसी को कम करता है, फिनाइलफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड्स होता है जो हमारी नेज़ल की ब्लड वेसल में होने वाली स्वेलिंग को कम करता है, और क्लोरफिनेमिन मेलिएट है जो एंटी एलर्जिक हिस्टामिन के इफेक्ट को कम कर देता है। इसका प्रयोग सूखी खांसी में किया जाता है। यदि आपको एलर्जी वाली खांसी हो रही है तो उस खांसी में आप इसका प्रयोग करें, और मार्केट में 110 रुपये की मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब करें।